वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फेस्टिवल फूड। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बनाएंगे गुड़ की चाय। पता है अचानक से क्या हुआ कि गुड़ की चाय पीने का मन होने लगा। रात का 10 बजा है और हम बना रहे हैं गुड़ की चाय। तो देखिए यहाँ पर पानी और दूध आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितनी चाय बनानी हो उतना उस हिसाब से ले सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग चाय पतली पीना पसंद करते हैं और कुछ गाढ़ी गाढ़ी जो चाय होती है ना गुड़ वाली, वो पसंद करते हैं। तो देखिए मैं बराबर के बनाऊंगी। 2 कप चाय बनानी है मुझे, तो मैंने 1.5 कप पानी रखा है इसमें, क्योंकि आधा कप पानी जल जाएगा और 1 कप हम इसमें दूध डाल देंगे, क्योंकि बहुत गाढ़ी चाय मुझे पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं इस तरह से बनाऊंगी। और आप यहाँ पर ज़्यादा दूध डालना चाहें तो ज़्यादा दूध डालिए और कम डालना चाहें तो कम डालिए। तो देखिए दूसरी साइड में हम दूध को भी गर्म होने रख देंगे और इधर पानी गर्म हो रहा है चाय बनाने के लिए। तो साथ ही हमने इसमें काली मिर्च, सफ़ेद इलायची और 1 लौंग और अदरक, और अगर आप चाहें तो यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा भी कूट के डाल सकते हैं, मैं भी डाल रही हूँ। और साथ में अगर घर में तुलसी लगी हुई हो तो यहाँ पर तुलसी के पत्ते भी ले सकते हैं आप, क्योंकि मेरे यहाँ तुलसी नहीं है तो मैं नहीं ले रही हूँ। और आप ले सकते हैं अगर तुलसी के पत्ते हैं आपके यहाँ पर, तो इसमें तुलसी भी डालिए, क्योंकि गुड़ की चाय में तुलसी के पत्ते की बहुत अच्छी खुशबू आती है और वो चाय बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए अगर आप इस तरह से चाय को बनाएंगे तो गुड़ की चाय आपकी कभी भी नहीं फटेगी। तो देखिए ये सभी चीज़ें हमने इसमें डाल के कूट ली हैं अदरक के साथ में। तो सबसे पहले हम यही डालेंगे और पानी में उबाल आने देंगे। साथ ही साथ दूध भी गर्म करेंगे और इसमें पानी में उबाल भी आने देंगे। तो देखिए यहाँ पर सफ़ेद वाली इलायची पहले से कुटी हुई रखी थी मेरे पास, तो मैंने वही डाल दी है इसमें। और अब चाय की पत्ती डालेंगे। तो चाय की पत्ती आप जैसे भी, मतलब कुछ लोग हल्की पत्ती पसंद करते हैं चाय में और कुछ लोग डार्क वाली पसंद करते हैं। तो आपको जैसी, मतलब स्ट्रॉन्ग वाली चाय पसंद करते हैं और कुछ लोग लाइट, तो जैसी भी पसंद हो यहाँ पर पत्ती आप उस हिसाब से डालिए इसमें और इसमें उबाल आने तक पकाइए इसको। और मैं यही कहना चाहूँगी कि चाय बनाने के लिए गुड़ आप सफ़ेद वाला ना लें। ये देखिए थोड़ा सा जो लाल लाल वाला गुड़ होता है ना, ये वाला गुड़ लें आप, और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें, क्योंकि जो सफ़ेद वाला गुड़ होता है उसमें केमिकल्स बहुत सारे होते हैं और मसाले डाल डाल के वो लोग उसका रंग सफ़ेद करते हैं। तो इसलिए हो सकता है उस वाले गुड़ से चाय फट जाए, लेकिन जो लाल वाला गुड़ होता है इससे चाय नहीं फटती। तो देखिए अब हम इसमें जितना मीठा हम रखना चाहेंगे उस हिसाब से यहाँ पर गुड़ डाल देंगे, क्योंकि मेरी 2 कप चाय बनेगी तो मैंने इसमें 1 चम्मच गुड़ डाला है। और खूब अच्छे से खौलने देंगे इसको यहाँ पर। और देखिए इधर दूध भी गर्म हो रहा है। तो देखिए चाय हमारी खौल चुकी है अच्छे से इसमें। अब हम ये 1 कप दूध लेंगे, इसमें से मलाई हटा देंगे उसकी, क्योंकि चाय में अगर मलाई चली जाए तो वो तो छन के वैसे भी बेकार हो जाती है, इसलिए पहले ही उसे हटा देंगे। अब देखिए हमने खौलती हुई चाय में 1 कप दूध डाल दिया है और अब यहाँ पर इसको इस तरह से चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। तो देखिए गुड़ की चाय बनाना बहुत ही आसान है। कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखेंगी तो गुड़ की चाय कभी भी नहीं फटेगी। एक तो यह है कि गर्म में अगर ठंडा दूध डालेंगी आप तो बिल्कुल, मतलब डालते डालते ही फट जाएगा, और इसलिए दूध भी गर्म होना चाहिए। और ये चाय तो खैर यहाँ पर खौली हुई है ही, और गर्म दूध ही लीजिए बराबर का। ठंडा गर्म मत डालिएगा, जैसे अगर फ्रिज में रखा हो और निकाला तुरंत डाल दिया तब तो चाय फट ही जाएगी। अब देखिए 2-3 मिनट हम इस तरह से इसको चला देंगे, इसमें उबाल दूध डालने के बाद इस तरह से चला देंगे उबाल आने तक। तो देखिए गुड़ की चाय हमारी कभी भी नहीं फटेगी। तो देखिए अब ये चाय खौलने लगी है। अब इसको आप कितना भी खौलाइए ये चाय नहीं फटेगी।
तो रात का 10 बजा है और खाना वाना खाने के बाद मन होने लगा कि गुड़ की चाय पी जाए, तो मैं यहाँ पर चाय बना रही हूँ। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। तो देखिए अब हम एक साथ इसको केतली में छान लेंगे। और ये हमारी नई केतली है, हमने अमेज़ॉन से परचेज की है अभी अभी। तो देखिए अब इसमें हमने गुड़ की चाय छान ली। और गुड़ की चाय कभी कभी पियो तो बहुत ही टेस्टी लगती है। चीनी की चाय पीते पीते बोर हो गए हों तो गुड़ की चाय बनाइए इस तरह से। तो देखिए गुड़ वाली बढ़िया सी टेस्टी सोंधी सोंधी सी चाय हमारी बनके तैयार है। ये देखिए। तो देखिए आपके सामने ही खौलती हुई चाय छानी है और कप में डाल दी। इसमें कहीं पर कोई भी चेंज नहीं हुआ है। तो देखिए इस तरह से बढ़िया सी और ये गाढ़ी चाय बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है। और अगर वीडियो पसंद आई तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए गुड़ की चाय बनाना कितना आसान है, कितनी आसानी से ये बन गई है और फटी भी नहीं है। तो आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए गुड़ की चाय। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चीयर्स।